अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। आज मैं बनाने जा रही हूँ बच्चों और बड़ों की खांसी के लिए होममेड सिरप। इसके लिए मुझे चाहिए 1/2 इंच अदरक, इसे मैंने क्रश कर लिया, 1/2 टीस्पून हल्दी, 1 कप पानी और शहद। इसे हम लास्ट में ऐड करेंगे जब सिरप बन जाएगा, उसके बाद मैं आपको बताऊँगी। चलिए मैं आपको बनाने का तरीका बताती हूँ। सॉस पैन में पानी ऐड करें, 1 कप पानी ऐड करें, हल्दी और अदरक जो मैंने आपको दिखाया है वो हम इसमें ऐड कर देंगे। अब इसे इतना पकाना है कि इसका चौथा हिस्सा रह जाए। देखिए इसका चौथा हिस्सा रह गया। अब मैं इसमें आपको हनी ऐड करके बताती हूँ। इसमें आप 2 to 3 टेबलस्पून हनी ऐड करें। 3 टेबलस्पून इसमें हनी ऐड करें, इसे मिक्स करें और इसे स्टोर कर लें आप 3 दिन के लिए रेफ्रिजरेटर में। और दिन में 3 बार ये बच्चों को भी दे सकते हैं 1 टेबलस्पून या 1 टीस्पून, और बड़ों को भी दे सकते हैं। ये इससे बहुत फ़ायदा मिलेगा आपको। 2 से 3 दिन में इंशाल्लाह आपकी खांसी बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। और ये बहुत ज़बरदस्त टोटका है, आप ज़रूर बना के देखें। बहुत इजी है, 10 से 15 मिनट में ये रेडी हो जाता है। मेरी अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इसे ज़रूर लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, बेल आइकन को प्रेस करें। दुआ में याद रखें। अल्लाह हाफ़िज़।